वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह करे आप सब ठीक हों। मैं शाहिद बात कर रहा हूँ अपना ट्रैक्टर.RY खान से। जी, आज जो ट्रैक्टर के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो बिरला ट्रैक्टर पेश खिदमत है, क्योंकि काफ़ी दिन से भाइयों की डिमांड्स आ रही थी कि यार आपके पास कोई बिरला ट्रैक्टर हो तो उसकी वीडियो लगाएं। तो चलें जी, बिरला ट्रैक्टर के शौकीन, ब्लेड लगा हुआ है कंप्लीट, मतलब ये कैरेज के लिए बना हुआ है। जिस भाई ने लेना हो तो टायर बिल्कुल न्यू कंडीशन में है, वो अपने हमारे नंबर पर रब्ता कर सकता है और इसकी मज़ीद मालूमात हासिल कर सकता है। बिल्कुल जेन्युइन कंडीशन में कागज़ बने हुए हैं इसके और स्लो स्टार्ट है। थैंक यू, सपोर्ट फॉर मी।